हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको कच्ची हल्दी का हलवा बनाने बताऊंगी। यह शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और डिलीवरी के बाद खाया जाता है। हल्दी का हलवा बनाने के लिए 1 केजी कच्चा हल्दी लिए हैं। इसको छीलकर बारीक पीस लेंगे। 250 ग्राम छुहारा है, इसको बीज निकाल लिए हैं और इसको धोकर दूध में फूलने के लिए डाल देंगे। उसके बाद इसको भी बारीक पीस लेंगे। और 1 कटोरी मखाना है, बादाम 1 कटोरी, 1 कटोरी काजू और 1 कटोरी किशमिश है। बादाम को इसको भून लीजिएगा और भून के इसका छिलका उतार के इसको भी पीस लीजिएगा। और काजू और मखाना और बादाम को भी पीस लीजिएगा। सिर्फ किशमिश को खड़ा ही डालना है। इस तरह से छीलकर बारीक काट लीजिए। ड्राई फ्रूट्स को सूखा पीस लिए हैं। छुहारा को भी बारीक पीस लीजिएगा। हल्दी को भी बारीक पीस लिए हैं। हल्दी में थोड़ा पानी पड़ता है पीसते समय। पैन लेंगे, उसमें घी डालेंगे। दो चम्मच तेल भी डालिएगा। अब इसमें हल्दी डाल दीजिए। अब इसको मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है। जब तक ये लाल ना हो जाए तब तक इसको फ्राई करना है और हल्दी को चलाते रहेंगे, नहीं तो नीचे से चिपक जाएगा। अब हल्दी में से तेल छूटने लगा है। अभी 5 मिनट और फ्राई करेंगे। हल्दी अच्छा तरह से फ्राई हो गया है। अब इसमें छुहारा डालेंगे। इसको भी 5 मिनट तक फ्राई करेंगे। पाँच मिनट बाद छुहारा भी फ्राई हो गया है। इस तरह से फ्राई करना है। अब इसमें ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। अच्छी तरह मिला लेंगे। फ्लेम को लो ही रखेंगे। इसको भी 2 मिनट फ्राई करेंगे। दो मिनट बाद इसमें 150 ग्राम मावा डालेंगे। मावा डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। पाँच 500 ग्राम गुड़ डालेंगे। गुड़ को भी अच्छी तरह से मिला लेना है।
इसमें 1 कप दूध डालेंगे ताकि मेरा गुड़ है सो अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए। गुड़ मेल्ट हो गया है। 1 चम्मच इलायची पाउडर डाल दीजिए। इलायची से खुशबू बहुत अच्छी आती है और टेस्ट भी अच्छा लगता है। इसे बनाकर 15 दिन तक स्टोर कर सकते हैं। ये बुज़ुर्गों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इससे ब्लड भी प्यूरिफाई होता है। जोड़ों का दर्द का रामबाण इलाज है ये हलवा। उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। मेरे बनाए हुए तरीके से बनाइए और खाइए। पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।